Good morning, everyone. Yes, I am Kapil Alwani, PGT Economics and Business Study. Today I am going to start a very first lecture of Business Study, class 12th, chapter number first, Nature and Significance of Management. तो चलिए बेटा, सबसे पहले कैसे हैं आप सभी? आई होप ऑल ऑफ यू आर स्टे होम एंड हेल्दी. घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और इस भयंकर महामारी से अपने आप को भी सुरक्षित कीजिए और अपने देश को भी सुरक्षित कीजिए. चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं वेरी फर्स्ट लेक्चर ऑफ चैप्टर नंबर फर्स्ट, नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट. डू यू नो अबाउट दैट? Management is a universal concept. Yes, management is a universal concept and it is needed in every organization, whether a profit-making organization or a non-profit-making organization. आपने देखा है आपके घर में आपकी मम्मियाँ किस तरह से घर को मैनेज करती है? आपने देखा है कभी कि आपके स्कूल्स में आपके प्रिंसिपल सर किस तरह से स्कूल्स को मैनेज करते हैं? आपने देखा है बिग ऑर्गेनाइजेशन में कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर्स और कंपनी के सीईओ किस तरह से कंपनी को मैनेज करते हैं? देखा है ना? तो ये सभी जगह मैनेजमेंट, चाहे वो घर से लेकर एक बिग ऑर्गेनाइजेशन क्यों ना हो, सभी जगह मैनेजमेंट की जरूरत होती है. एंड इसीलिए मैंने कहा मैनेजमेंट इज अ यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट. आपके सामने मैं 3 एग्जाम्पल रखता हूँ, आप बताना कि इस एग्जाम्पल्स में कहीं पर में मैनेजमेंट है या नहीं है. चलिए, अ शिप विदाउट द कैप्टन, a school without the principal, and the country without the government. All the 3 cases is a disorganized and shouting. Why? Why all the 3 cases is a disorganized and shouting? Because there is a no management. क्यों? क्योंकि यहाँ पर मैनेजमेंट नहीं है. बिना कैप्टन के शिप को रन नहीं किया जा सकता है, बिना प्रिंसिपल के स्कूल को रन नहीं किया जा सकता क्योंकि मैनेजमेंट करने वाला नहीं है. एंड और कंट्री में गवर्नमेंट का होना आवश्यक है. क्यों? क्योंकि एक कंट्री को गवर्न कौन करता है? गवर्नमेंट, सरकार गवर्न करती है उसे. तो इन तीनों एग्जाम्पल में मैंने देखा, इन तीनों एग्जाम्पल में अगर ये चीजें, अगर ये मैनेजर्स नहीं हो, जिन मैनेजर्स की मैंने बात की, तो किसी भी कंट्री या किसी भी गवर्नमेंट या किसी भी घर में या किसी भी स्कूल्स में या किसी भी चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन में मैनेजमेंट नहीं हो सकता. तो मैनेजमेंट कहीं पर भी किसी भी एक जगह पर लगने वाला कॉन्सेप्ट नहीं है. मैनेजमेंट एक यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है. तो आपको आई होप कि आपको समझ में आया होगा कि मैं मैनेजमेंट के बारे में क्या कहना चाह रहा हूँ. यस, तो चलिए अब हम शुरुआत करते हैं मैनेजमेंट की डेफिनेशन से. व्हाट इज द मैनेजमेंट? यस, व्हाट इज द मैनेजमेंट? अगर मैं छोटे से वर्ड में, अगर एक लाइन में अगर मैं बात करूं तो मैनेजमेंट इज व्हाट अ मैनेजर डज. मैनेजमेंट क्या है? जो मैनेजर करता है. प्रबंधन वह है जो प्रबंधक करता है. यस, चलिए अब हम एक डेफिनेशंस के थ्रू में आपके सामने बात को रखता हूं. व्हाट इज द मैनेजमेंट? चलिए, मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस. बेटा मैंने हाईलाइट किया है, मैं आपको पहले ही बता दूं कि मैंने हाईलाइट्स क्यों किए, क्यों ये रेड कलर्स में लिखे हैं. मैंने इसलिए लिखे क्योंकि ये वर्ड्स बहुत इंपॉर्टेंट है. इन वर्ड्स के ऊपर बोर्ड में केस स्टडी पूछी जाती है. और हमारा पेपर मैंने आपको, जब मैंने आपको बेसिक चीजें बताई थी, चैप्टर का वेटेज और इन सब चीजों को बताया था, तो मैंने आपको कहा था कि एग्जाम में आपको 70% टू 80% के आसपास केस स्टडी पूछी जाती है. और इन केस स्टडी के लिए हमें कॉन्सेप्ट्स को आना बहुत जरूरी होता है. इसलिए मैं उन वर्ड्स को, कीवर्ड्स को आपके सामने हाईलाइट करूंगा जिन कीवर्ड्स के ऊपर केस स्टडी पूछी जा सकती है. और मैं आपको इसके अलावा केस स्टडी भी कराने वाला हूँ. बहुत ध्यान से समझने की कोशिश करना बेटा. चलिए, तो मैंने डेफिनेशन को स्टार्ट किया. मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस. व्हाट इज द प्रोसेस? आगे जाकर हम सीखने वाले हैं. मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस of getting thing done through others. मतलब दूसरों से काम करवाना. अगर मैं एक वर्ड में और कहूं, मैनेजमेंट इज द आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग थ्रू अदर. दूसरों से काम करवाने की कला ही क्या है? मैनेजमेंट. या फिर मैं ऐसे कहूं कि मैनेजमेंट इज द प्रोसेस ऑफ गेटिंग थिंग डन विद द एम ऑफ, इस एम के साथ, ताकि हम गोल को अचीव कर सकते हैं इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली. तो बेटा मैंने 3 वर्ड, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट इन द डेफिनेशन. फर्स्ट वर्ड इज अ प्रोसेस, सेकंड वर्ड इज
is a efficiently, and third word is a efficient effectively. व्हाट इज द थ्री वर्ड? इन तीनों वर्ड्स के मीनिंग क्या है? अभी हम इन तीनों वर्ड्स के मीनिंग को समझने की कोशिश करते हैं। पर अगर मैं कहूँ इन तीन वर्ड्स को अगर मैं मिला दूँ तो मैनेजमेंट का एक कॉन्सेप्ट बन जाता है। इसे हम कहते हैं मैनेजमेंट का मॉडर्न कॉन्सेप्ट। क्या कहते हैं इसे हम? मॉडर्न कॉन्सेप्ट। कई बार बच्चों को एग्जाम में मैंने देखा है समस्या ये आती है कि वो डिफरेंशिएट नहीं कर पाते कि इफेक्टिवली एंड एफिशिएंसी में क्या डिफरेंस है। इफेक्टिवली एंड एफिशिएंसी में क्या डिफरेंस है? तो अभी मैं बहुत ही इजी वे में आपको सिखा दूंगा और आप आई होप कि आप इसे कभी भी नहीं भूलोगे कि इफेक्टिवली और एफिशिएंसी में क्या डिफरेंस है। बस थोड़ा सा पेशेंस रखें, मैं चीज़ों को बहुत इजी समझाने वाला हूँ। बाद में सब चीज़ें आप लिख लेना, पर अगर आप अभी लिख रहे हैं तो प्लीज़ आप अपने कॉपी और पेन को बिल्कुल बंद करके रख दीजिए, क्योंकि ये समझने का समय है। आसानी से अच्छे से आप इन्हें पहले समझिए, फिर आराम से इसे लिख लेना। कोई मना नहीं है, आप वीडियो को पॉज करके उसे लिखते रहना, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए सबसे पहले प्रोसेस समझते हैं। व्हाट इज द प्रोसेस? तो मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस। किस चीज की प्रोसेस है? इट इन्वॉल्व अ series of function. It involves a series of function like the planning, organizing, staffing, directing and controlling. Planning, organizing, staffing, directing and controlling, ये मैनेजमेंट की प्रोसेस है। मैनेजमेंट इस तरह से किया जाता है, इस सीरीज के थ्रू किया जाता है। हर ऑर्गेनाइजेशन में प्लान करने होते हैं, ऑर्गेनाइज करने होते हैं, स्टाफ को रिक्रूट करना होता है, उन्हें डायरेक्ट करना होता है, उन्हें कंट्रोल करना होता है। तो इसीलिए इसे कहा है मैनेजमेंट की प्रोसेस। मैनेजर एक्चुअल में ये प्रोसेस लगाता है और मैनेज करने का काम करता है। चलिए इसके बारे में तो हम आगे जाकर चैप्टर वाइज सीखने वाले हैं। मैंने कल आपको बताया भी था कि हमने चैप्टर्स में देखे थे, प्लानिंग चैप्टर है, ऑर्गेनाइजिंग चैप्टर है, स्टाफिंग चैप्टर है, डायरेक्टिंग चैप्टर है, कंट्रोलिंग चैप्टर है। अब आगे हम मीनिंग को समझते हैं इफेक्टिवली एंड एफिशिएंसी। जैसा कि मैंने आपको भी बताया था कि मैं आपको क्लियर बता देने वाला हूँ, एक शॉर्ट में आपको समझा देने वाला हूँ कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है। बेटा समझना, इफेक्टिवली में एक वर्ड आ रहा है टी। क्या वर्ड आ रहा है? टी। व्हाट इज द मीनिंग ऑफ टी? सर टी का मतलब होता है टाइम। टी का मतलब क्या होता है? ये जैसे मैंने लिखा इफेक्टिवली टी, तो टी का मीनिंग यहाँ पे समझना बेटा, आपको समझने के लिए और मेरे समझने के लिए, हमें चीजें समझ में आ जाए, एग्जाम में हम इजीली उसे अटेंड कर पाए, यही बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो टी का मतलब क्या है यहाँ पर? टाइम, इफेक्टिवली में। और एफिशिएंसी, एफिशिएंसी, तो यहाँ पर दो सी आ रहे हैं। दोनों सी का मतलब होता है, एक सी का मतलब होता है करेक्टली और सेकंड सी का मतलब होता है कॉस्ट। समझना बात को, मैं एक एक करके आप चीजों को समझाने की कोशिश करता हूँ। इफेक्टिवली और एफिशिएंसी के बीच में डिफरेंस समझ में आएगा। चले पहले इफेक्टिव का मतलब होता है, इफेक्टिव का मतलब होता है रिफर्स टू द टास्क शुड बी कंप्लीटेड ऑन टाइम। जो टास्क मुझे मैनेजमेंट ने अगर दिया है, अगर वो मैनेजमेंट ने जो टास्क दिया अगर मैं उसे विद इन टाइम में अगर मैं कंप्लीट कर दूं तो उसे कहूंगा कि एक मैनेजर अपने वर्कर से इफेक्टिवली वर्क करवा रहा है या उसके वर्कर इफेक्टिव है। यस, इफेक्टिव का मतलब क्या हुआ कि अगर मैं जो टास्क दिया है अगर वो टास्क विद इन द टाइम क्या हो जाए, कंप्लीट हो जाए, जिस टाइम पीरियड में उसे कंप्लीट करना था उस टाइम पीरियड में अगर वो कंप्लीट हो जाए तो उसे कहूंगा कि वो वर्कर इफेक्टिव है। यस, एंड द एफिशिएंसी का मतलब होता है इट रेफर्स टू द टास्क शुड बी कंप्लीटेड विद द मिनिमम कॉस्ट एंड लेस वेस्टेज ऑफ द रिसोर्सेज। अगर एक वर्कर मिनिमम कॉस्ट में बिना रिसोर्सेज को वेस्ट किए अगर कंप्लीट हो जाए तो मैं कहूंगा कि वहां पर वर्कर क्या है, एफिशिएंसी है। यानी अगर मैं आपको बात करूं तो एफिशिएंसी और इफेक्टिव दोनों होना कंपलसरी है। यानी एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस, efficiency and effectiveness is the two sides of a one coin, two sides of a one coin। एक कॉइन के दो पहलू हैं, एक है इफेक्टिव और दूसरा है एफिशिएंसी, और इन दोनों के बीच में बैलेंसिंग होना बहुत जरूरी है। क्योंकि जब तक एक वर्कर अगर एफिशिएंट है बट वो इफेक्टिव नहीं है, या एक वर्कर इफेक्टिव है बट वो एफिशिएंट नहीं है, दोनों ही केसेस में ऑर्गेनाइजेशन का ही नुकसान है। दोनों ही केस में क्या होगा, ऑर्गेनाइजेशन का ही नुकसान है। अगर एक वर्कर इफेक्टिव है यानी वो वर्क को क्या करता है, टाइम में कंप्लीट करता है, बट वो एफिशिएंट नहीं है यानी वो रिसोर्सेज को क्या करेगा, वेस्ट करेगा। यानी अगर मैं कहूँ कि एक वर्कर एफिशिएंट है,
एफिशिएंट है यानी वो कम रिसोर्सेस में अच्छा काम कर देता है बट टाइम ज़्यादा कंज्यूम करता है यानी वो इफेक्टिव नहीं है। तो हम दोनों अगर मैं बात को समझने की कोशिश करूं तो एक वर्कर को क्या होना चाहिए, बैलेंस होना चाहिए यानी वो इफेक्टिव भी हो साथ साथ में क्या हो, एफिशिएंट भी हो। चलो इस चीज को, इस बात को समझने के लिए मैंने एक एग्जांपल आपके सामने रखा है। मैं अभी आपके सामने एक एग्जांपल दे रहा हूँ, बहुत ही अच्छा एग्जांपल है। इस एग्जांपल के थ्रू आप सारी चीजों को एनालाइज कर लेंगे और फ्यूचर में आपको इस चीज के बारे में कोई दिक्कत नहीं आएगी कि इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी में क्या प्रॉब्लम है। ध्यान रखना बेटा, ये दो वर्ड के ऊपर इतना मैं ज्यादा डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ कि इन दोनों वर्ड्स के ऊपर एग्जाम में केस स्टडी पूछी जाती है। ठीक है, तो चलिए मैंने एक एग्जांपल रखा है, ध्यान से समझना, बहुत ही अच्छा एग्जांपल है, टाइम लगाएंगे बट एक बार अगर समझ में आ गया तो फ्यूचर में हमें इसके पीछे वापस देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है रेहान मिल्स लिमिटेड। क्या नाम है? रेहान मिल्स लिमिटेड। गिव सम वर्क टू इट्स वर्कर। उन्होंने अपने वर्कर्स को कुछ वर्क दिया। वर्क क्या था? उन्होंने अपने वर्कर्स को कुछ स्टैंडर्ड टास्क दिए, कुछ स्टैंडर्ड टास्क दिए। टास्क एक्चुअल में ये था कि वर्कर को 8 आवर्स में 20 यूनिट्स प्रोड्यूस करके देना है। किसे किसे देना है? ऑर्गेनाइजेशन को। टास्क क्या दिया था मैनेजर ने टास्क दिया था अपने वर्कर को कि 8 आवर आपको लेना है और उसमें कितनी यूनिट प्रोड्यूस करके देना है, 20 यूनिट प्रोड्यूस करके देना है। और साथ साथ में ये भी बता दिया था कि उस टास्क को कंप्लीट करने के लिए या उन यूनिट्स को प्रोड्यूस करने के लिए आपको ये इनपुट्स लगेंगे। तो उन्होंने कहा कि इनपुट ए लगेगा और इनपुट क्या लगेगा बी लगेगा। जो 20 यूनिट्स आपको प्रोड्यूस होगी उसमें 10 किलोग्राम यूनिट ए लगने वाला है, 15 किलोग्राम यूनिट बी लगने वाला है। और उसकी कॉस्ट भी दे दी कि रेट 2 रुपीस जो होगा वो यूनिट ए का होगा और बी जो होगा वो यूनिट 1 रुपीस जो होगा यूनिट बी के रहेंगे। ठीक है, तो इस तरह से स्टैंडर्ड काम करके दे दिया उन्होंने, स्टैंडर्ड बना के दे दिया अपने वर्कर्स के सामने। अब चलिए देखिए, अब मैं बात करता हूँ उस ऑर्गेनाइजेशन में 3 वर्कर्स है, मिस्टर राम, मिस्टर मोहन एंड मिस्टर राहुल। चलिए अब वो देखते हैं किस तरह से मैनेज करने की कोशिश करते हैं और किस तरह से गुड्स को प्रोड्यूस करने की कोशिश करते हैं। तो मिस्टर राम जो है वो जो यूनिट बनाते हैं वो ए और बी दोनों इनपुट लगाते हैं। ए लगाते हैं 10 और बी लगाते हैं 15। कितना किलोग्राम लगाते हैं? 10 किलोग्राम एंड 15 किलोग्राम। बताओ क्या मैनेजमेंट ने टास्क यही दिया था कि उन्हें कितना इनपुट लगाना है? यस, 10 किलोग्राम ए के लगाना है एंड 15 किलोग्राम किसके लगाना है? बी के लगाना है। रेट क्या था? 2 रुपीस एंड 1 रुपीस। तो चलिए मिस्टर राम की अगर मैं बात करूं तो मिस्टर राम ने 10 यूनिट लगाई 2 रुपए वाली और 15 यूनिट लगाई, कितने 15 किलोग्राम मटेरियल लगाया जिसका 1 रुपीस का, यानी टोटल कितना लगा दिया उन्होंने? 35 रुपीस। जो एक्चुअल में जो टास्क मैनेजमेंट ने दिया था उस मैनेजमेंट के उन टास्क को उन्होंने क्या किया, कर लिया मतलब एंड। बट उन्होंने जो वो काम जो दिया था तो उस काम को उन्होंने 10 आवर में कंप्लीट किया। बेटा ध्यान से देखना, मैंने एग्जांपल में सब चीजें लिख कर दी है। कितने आवर में कंप्लीट करके दिया? 10 आवर में कंप्लीट करके दिया। मुझे बताओ बेटा, क्या मिस्टर राम एफिशिएंट है? क्या मिस्टर राम एफिशिएंट है? यस, मिस्टर राम एफिशिएंट है। क्यों एफिशिएंट है? क्योंकि उन्होंने मिनिमम वेस्टेज जो टास्क दिया था उस टास्क स्टैंडर्ड टास्क को विद इन जो उन्होंने टास्क स्टैंडर्ड दिया था उस टास्क को उन्होंने स्टैंडर्ड आइटम्स में कंप्लीट कर दिया। बट मिस्टर राम इफेक्टिव नहीं है। क्यों? क्योंकि उनको जो काम करने का टाइम लिमिट दिया था वो 8 आवर दिया था बट उन्होंने वो काम 10 आवर में कंप्लीट किया। यानी मिस्टर राम इफेक्टिव नहीं है बट वो एफिशिएंट है। यस, चलिए दूसरे एग्जांपल में, दूसरे केस में जाते हैं। मिस्टर मोहन की बात करते हैं। मिस्टर मोहन ने एक इनपुट के 15 यूनिट लगा दी जबकि उन्हें बोला था कितना बोला था? स्टैंडर्ड कितना किया था मैनेजमेंट ने? 10 यूनिट लगाने का, जबकि कितना लगा दिया? 15। और बी यूनिट के 15 किलोग्राम मटेरियल लगाने का कहा था, उन्होंने कितना लगा दिया? 12 किलोग्राम लगा दिया। यानी स्टैंडर्ड से ज्यादा रिसोर्सेस उन्होंने लगा दिए और यूनिट कितनी प्रोड्यूस करके दी? 20 यूनिट उन्होंने प्रोड्यूस करके दी बट रिसोर्सेस क्या कर दिए? ज्यादा वेस्ट कर दिए। यूनिट तो कितनी यूनिट प्रोड्यूस करके दी? 20 बट रिसोर्सेस क्या कर दिए? ज्यादा वेस्ट कर दिए। टाइम देखे? यस, टाइम उन्होंने 8 आवर दिया। अब बताओ बेटा, मिस्टर मोहन यहाँ पर इफेक्टिव है? यस, बिल्कुल इफेक्टिव है क्योंकि उन्होंने 8 आवर में उस वर्क को क्या किया? कंप्लीट कर दिया। बट क्या मिस्टर मोहन एफिशिएंट है? नो सर, यहाँ पर मिस्टर मोहन एफिशिएंट नहीं है। क्यों? क्योंकि उन्होंने रिसोर्सेस को ज्यादा लगा दिया, वेस्टेज ऑफ द रिसोर्सेस कर दिए। जो काम
स्टैंडर्ड में कंप्लीट हो जाना चाहिए था, वो काम उन्होंने ज्यादा इनपुट्स लगाकर क्या किए, कंप्लीट किए। यानी मिस्टर जो मोहन है वो इफेक्टिव तो है क्योंकि उन्होंने वर्क को ऑन टाइम कंप्लीट कर दिया, बट मिस्टर मोहन जो है वो एफिशिएंट नहीं है। चलिए अब एक और वर्कर की बात करते हैं, तीसरे केस की ओर बात करते हैं, मिस्टर राहुल की बात करते हैं। चलिए मिस्टर राहुल ने 8 किलोग्राम ए यूनिट्स के लगाए एंड 14 किलोग्राम जो लगाए वो बी यूनिट्स के लगाए, बी इनपुट्स के लगाए। ठीक है, मुझे बताओ वर्कर्स को काम कितना दिया था? सर वर्कर्स को कहा था कि 10 किलोग्राम, बोलो कितना लगाया? 8 किलोग्राम। वर्कर्स को कहा था बी इनपुट्स लगाना 15 किलोग्राम, कितना लगाया? 14 किलोग्राम। रेट तो वही रहेगी, रेट में तो कोई चेंजेस होने वाला नहीं है क्योंकि ये तो मैनेजमेंट ने किया है काम। मुझे बताओ उन्होंने टोटल कितनी कॉस्ट लगाई? 30 रुपीस की कॉस्ट लगाई, जबकि मैनेजमेंट के अनुसार कॉस्ट लगनी कितनी चाहिए थी? मैं बताता हूँ 20 और 15 टोटल कितना 35 की कॉस्ट लगनी चाहिए थी। उन्होंने 30 रुपीस में क्या कर दिया? 20 यूनिट्स प्रोड्यूस कर दिए और देखिए उन्होंने कितना टाइम लगाया? 7 आवर में काम को क्या कर दिया? कंप्लीट कर दिया। यानी अब हम कह सकते हैं कि मिस्टर राहुल जो है वो एफिशिएंट भी है एंड इफेक्टिव भी है। एफिशिएंट इसलिए क्योंकि उन्होंने मिनिमम कॉस्ट में वर्क को क्या किया? कंप्लीट कर दिया। और इफेक्टिव इसलिए क्योंकि जो टाइम इस कंपनी ने उन्हें 8 आवर का दिया था उन्होंने 7 आवर्स में क्या कर दिया? कंप्लीट कर दिया। यानी मिस्टर राहुल, तीसरे एग्जांपल की अगर मैं बात करूं तो मिस्टर राहुल यहाँ पर एफिशिएंट भी है और साथ साथ में इफेक्टिव भी है। यस, एग्जांपल समझ में आ गया आपको पूरी तरह से? एग्जांपल के साथ साथ आपको थ्योरी समझ में आ गई कि इफेक्टिव का मतलब और एफिशिएंट का मतलब क्या? यस बेटा, अगर आपने तीनों एग्जांपल कर लिए तो एग्जाम में कोई सा भी क्वेश्चन आ जाए बहुत इजी वे में आपको समझ में आ जाएगा। तो मैं आपको समराइज करके फटाफट बता दूं कि इफेक्टिव का मतलब होता है वर्क शुड बी कंप्लीटेड ऑन टाइम एंड एफिशिएंसी का मतलब होता है मिनिमम कॉस्ट में एंड लेस वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज में वर्क को क्या करना? कंप्लीट करना है, तो उसे कहते हैं एफिशिएंसी। यस, चलिए अब जो डेफिनेशन मैंने आपको कराई, अब इस डेफिनेशन को मैं थोड़ा सा मॉडर्न कॉन्सेप्ट की ओर ले जाता हूँ और देखता हूँ क्या कहती है डेफिनेशन। मैनेजमेंट इज द प्रोसेस, देखा हमने प्रोसेस की बात करी थी, प्रोसेस में हमने प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग की बात करी। ऑफ डिजाइनिंग एंड मेंटेनिंग एन एनवायरनमेंट, जो एक बिजनेस के एनवायरनमेंट को क्या करता है? मेंटेन करता है। इन विच, जिस ऑर्गेनाइजेशन में इंडिविजुअल्स वर्क टुगेदर, यानी ग्रुप ऑफ एक्टिविटी की बात हो रही है क्योंकि एक व्यक्ति, आप जानते हैं अकेला व्यक्ति कोई काम अकेला नहीं कर सकता, उसके लिए उसे एक अच्छे ग्रुप की एक सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन की अगर मैं बात करूं तो एक सक्सेसफुल ऑर्गेनाइजेशन की सबसे बड़ा राज है कि वहां का ग्रुप बेस्ट ग्रुप होना चाहिए। तो एक वहां पर उस ग्रुप को हम कहेंगे या फिर हम उस ऑर्गेनाइजेशन को कहेंगे कि एक बेस्ट ग्रुप होने के कारण उस ऑर्गेनाइजेशन की सक्सेस हुई है। ठीक है, गोल्स इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। तो बेटा आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और मैंने क्या कहा। इफेक्टिवली, एफिशिएंटली एंड प्रोसेस, ये तीनों वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट थे। ये तीनों वर्ड से केस स्टडी एग्जाम में पूछी जाती है। ठीक है, चलिए समझ में आया, आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। अगली बात करते हैं फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट की। फीचर्स ऑफ मैनेजमेंट की बात करते हैं। फर्स्ट फीचर है मैनेजमेंट इज अ गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। मैनेजमेंट इज अ गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। बताओ, हर किसी काम को, हर किसी ऑर्गेनाइजेशन का एक गोल होता है, किसी भी गोल होता है और उस गोल को अचीव करने के लिए एक मैनेजमेंट वर्क करता है। मान लो एक एग्जांपल की बात करता हूँ, रिलायंस कंपनी का गोल ये है कि अगले नेक्स्ट ईयर में उनको अपने सेल्स को 10% से क्या करना है? इंक्रीज करना है। तो बताओ, क्या मैनेजमेंट ने गोल डिसाइड कर लिया कि उन्हें क्या करना है? यस, डिसाइड कर लिया कि उन्हें गोल क्या है उनका कि उन्हें 10% से अपने सेल्स को क्या करना है? इंक्रीज करना है। तो ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी वर्कर है, कंपनी का जितना भी मैनेजमेंट है, क्या बोलो, ये सारा मैनेजमेंट और सारा जितने भी वर्कर्स है क्या इसी गोल के लिए वर्क करेंगे? यस, वो सभी इसी गोल के लिए वर्क करने वाले हैं। तो अगर मैं बात करूं कि मैनेजमेंट ऑलवेज एम्स अचीव द सर्टेन ऑर्गेनाइजेशन गोल, दिस शुड बी सिंपल एंड क्लियरली स्टेटेड, जो कि सिंपल और क्लियरली पता होना चाहिए, तभी वो सभी वर्कर्स को क्या आएंगे? समझ में आएंगे और उसी गोल के लिए सभी वर्कर क्या करेंगे? इफेक्टिवली वर्क करेंगे ताकि एक ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव किया जा सके। यस, चलिए
एक एग्जांपल और मैं बात करता हूँ। एग्जांपल ये है कि एयरटेल का ऑब्जेक्टिव है, एयरटेल ने अपना एक ऑब्जेक्टिव रखा है कि उसके कम से कम 1 मिलियन मोबाइल सब्सक्राइबर एक पर्टिकुलर ईयर में बढ़ने चाहिए। 1 मिलियन मोबाइल सब्सक्राइबर क्या होना चाहिए, एक पर्टिकुलर ईयर में बढ़ने चाहिए। मुझे बताओ इस एग्जांपल में कंपनी का गोल क्या है, एयरटेल कंपनी का गोल क्या है? सर एयरटेल कंपनी का गोल मुझे यहाँ पर क्लियरली नजर आ रहा है कि उन्हें क्या चाहिए, एक पर्टिकुलर ईयर में 1 मिलियन सब्सक्राइबर चाहिए, तो ये उनका गोल है। तो समझ में आ गई पहली कैरेक्टरिस्टिक्स कि मैनेजमेंट इज अ गोल ओरिएंटेड प्रोसेस। सेकंड एग्जांपल की बात करते हैं, मैनेजमेंट इज अ ऑल परवेसिव। याद करो मैंने अपने लेक्चर की शुरुआत यहाँ से ही की थी कि मैनेजमेंट इज अ यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है। तो मैं कहूँगा कि मैनेजमेंट इज अ परवेसिव। मैनेजमेंट किसी भी एक ऑर्गेनाइजेशन, अपने घर या चैरिटेबल या प्रॉफिट या नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन, किसी भी एक संस्था में लगने वाला नहीं है। मैनेजमेंट हर जगह लगता है, एक यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है। एक चाहे प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे वो नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन हो, हर जगह पर क्या लगेगा, और मैनेजमेंट लगेगा। सो मैनेजमेंट इज अ ऑल परवेसिव। नेक्स्ट इज अ मैनेजमेंट इज अ ग्रुप एक्टिविटी। यस सर, अब मैंने आपको भी बताया था कि एक अकेला व्यक्ति कोई काम अकेला नहीं कर सकता, उसके लिए उसको एक अच्छे ग्रुप की जरूरत होती है, और ग्रुप मिलकर ही किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के सक्सेस का कारण बनता है। बेटा मेरी एक बात ध्यान रखना, मैं एक एग्जांपल आपको बताना चाहता हूँ कि क्रिकेट मैच में अगर एक बैट्समैन लास्ट बॉल पर अगर 6 मार दे, वो मैच जीत जाए, तो उस मैच के जीतने का कारण वो सिर्फ वो लास्ट में मारा गया छक्का या फिर कैप्टन जो पूरी टीम को क्या कर रहा है, डायरेक्ट करता है, उसका ही नहीं होता है। वो पूरी की पूरी सक्सेस का कारण होता है उस पूरी टीम का, जिसमें सभी बॉलर्स, सभी बैट्समैन, टीम के मैनेजर, सभी का उसमें क्या होता है, पार्टिसिपेशन होता है। एक कंपनी के सीईओ ने अगर कुछ गोल को अचीव किया है, तो उस गोल को अचीव करने के पीछे इस कंपनी के सीईओ का ही हाथ नहीं होता है। उस कंपनी में काम करने वाले सभी वर्कर्स, जितने भी वर्कर्स है, जितने भी एम्प्लॉइज है, जितने भी मैनेजर्स है, उन सभी का उस कंपनी में पार्टिसिपेशन रहता है। तो तभी उस गोल को क्या किया जा सकता है, अचीव किया जा सकता है। यानी अगर मैं बात करूं तो मैनेजमेंट एक ग्रुप एक्टिविटी है। मैनेजमेंट एक ग्रुप में मिलकर क्या करता है, काम करता है, और बिना ग्रुप के कोई काम, मैं अगर सोचूं कि मैं पूरे स्कूल को अकेला चला लूं, इट्स नॉट अ पॉसिबल वर्क। क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि मुझे एक अच्छे ग्रुप्स की जरूरत होगी, अच्छे एम्प्लॉइज की जरूरत होगी, जो सभी मिलकर कोऑर्डिनेशन के साथ वर्क करें, ताकि हम एक ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्ट की ओर क्या कर सकें, को अचीव करें। यस, तो मैनेजमेंट इज अ ग्रुप एक्टिविटी। Yes or no? The fourth characteristics, management is a multi-dimensional. Management is a multi-dimensional. क्या मतलब हुआ multi-dimensional का? सर मैनेजमेंट ये 3 काम करता है, मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट ऑफ पीपल एंड द मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। मैनेजमेंट ऑफ वर्क का मतलब समझते हैं। Yes, every organization exists some work, perform some work. Every organization exists some perform some work. For example, school provides education, factory provides the goods and services, hospital treats the patient. Management aims to ensure that this work is performed effectively and efficiently. Yes, तो मैनेजमेंट में, हर मैनेजमेंट में कहीं ना कहीं कोई काम हो रहा है, और किसी काम को करने के लिए वो क्या कर रहे हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन उन्होंने बनाया है। अगर मैं स्कूल की बात करूं तो स्कूल में क्या हो रहा है, स्कूल में एजुकेशन प्रोवाइड हुई है, तो कहीं ना कहीं वर्क हो रहा है। तो मैंने कहा कि मैनेजमेंट ऑफ वर्क। नेक्स्ट इज द मैनेजमेंट ऑफ पीपल। मैनेजमेंट ऑफ पीपल मतलब मैंने आपको कहा कि बिना लोगों के काम नहीं कराया जा सकता, यानी हमें लोगों को भी मैनेज करना पड़ेगा। क्योंकि अगर मैं बात करूं तो इस मैनेजमेंट ऑफ पीपल को मैं 2 अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड कर सकता हूं। मान लो एक पर्सन की अपनी एक इंडिविजुअल इंटरेस्ट होता है, तो उस इंडिविजुअल इंटरेस्ट को मुझे ध्यान में रखकर काम करना पड़ेगा। कई सारे लोगों का एक ही इंटरेस्ट होता है, तो मुझे उन्हें एक ग्रुप बनाकर क्या करना होगा, उन्हें उनसे डिटेल में इंफॉर्मेशन लेनी होगी, या उनके लिए हमें मैनेज करना पड़ेगा। तो मैनेजमेंट ऑफ पीपल का मतलब होता है लोगों को मैनेज करना, लोगों की जरूरतों को हमें जानना और उनके अनुसार हमें काम करना। उनका इंटरेस्ट क्या, उनके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग हमें मैनेज करना। एंड द लास्ट इज द मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। हर ऑर्गेनाइजेशन कहीं ना कहीं ऑपरेशन कर रही है। क्या एक ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात करूं कि वो ऑर्गेनाइजेशन क्या करती है, गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस
करती है। तो एक फैक्ट्री की बात करता हूँ, तो फैक्ट्री क्या करती है सर, रॉ मटेरियल को कन्वर्ट कर रही है किसमें, फिनिश गुड्स में। एक चार्टर्ड अकाउंटेंट अपने सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है अपने क्लाइंट्स को, एक डॉक्टर अपने सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है पेशेंट को, यानी वो क्या कर रहे हैं, एक ऑपरेशन कर रहे हैं। यस, तो मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन, तीनों बात समझ में आ गई, मैनेजमेंट ऑफ वर्क, मैनेजमेंट ऑफ पीपल एंड द मैनेजमेंट ऑफ ऑपरेशन। यस, नेक्स्ट इज अ मैनेजमेंट इज अ कंटीन्यूअस प्रोसेस। व्हाट इज द कंटीन्यूअस प्रोसेस? मैनेजमेंट का सिर्फ ये नहीं है कि आपने एक बार कोई मैनेज कर दिया और उसके बाद काम खत्म हो गया, बस अब नहीं करेंगे, नहीं, मैनेजमेंट एक निरंतर चलने वाली एक प्रक्रिया है, एक कंटीन्यूअस प्रोसेस है। एक बार मैनेज कर देने के बाद, एक बार आपने चीजों को व्यवस्थित कर देने के बाद रुक नहीं जाना है, हमेशा उन चीजों को ऑब्जर्व करना है, उन्हें एनालाइज करना है कि वर्क जिस गोल को हम अचीव करना चाहते हैं उस गोल को एक्चुअल में अचीव हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्या हम उस ओर बढ़ रहे हैं या नहीं बढ़ रहे हैं। तो मैनेजमेंट करना सिर्फ वन टाइम वर्क नहीं है, मैनेजमेंट इज अ कंटीन्यूअस प्रोसेस, निरंतर रूप से हमें मैनेजमेंट करना होता है। यस, नेक्स्ट इज अ मैनेजमेंट इज अ इंटेंजिबल फोर्स। इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट, बेटा ध्यान रखना, इस पर केस स्टडी पूछी जाती है, मैनेजमेंट इज अ इंटेंजिबल फोर्स। पहले मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं कि मैनेजमेंट इज अ इंटेंजिबल फोर्स का मतलब क्या होता है। क्या आप एक रेस्टोरेंट्स में खाना खाने गए? यस, बिल्कुल, आप सभी गए, मैं भी गया हूं, सभी जाते हैं खाना खाने। तो मैनेजमेंट, जब आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो और आपने जब एक ऑर्डर को डिलीवर किया और ऑर्डर को डिलीवर करने के बाद देखा कि आपने हाफ एन आवर 45 मिनट्स तक आपका ऑर्डर कंप्लीट नहीं होता है, आपकी टेबल पर खाना नहीं आता है, तो आपके पता नहीं आपके मन में क्या आता है, आपके मन में ये आता है ना कि यार क्या गंदा मैनेजमेंट है यहाँ का, कितना बेकार मैनेजमेंट है, मैंने कितने टाइम पहले क्या ऑर्डर दे दिया था और अभी तक ऑर्डर फुलफिल ही नहीं हुआ, ऑर्डर पूरा ही नहीं हुआ। यानी पता है, देखा आपने मैनेजमेंट को, आपने क्या देखा, क्या मैनेजमेंट एक ऐसा ऑब्जेक्ट है जिसे आप टच कर सकते हैं? क्या मैनेजमेंट ऐसी कोई चीज है जिसे आप देख सकते हैं? नहीं ना, मैनेजमेंट को सिर्फ फील किया जा सकता है, फील किया जा सकता है। जैसे कि रेस्टोरेंट में आपने 45 मिनट तक आपका ऑर्डर नहीं मिला तो आपने क्या किया, बहुत गंदा मैनेजमेंट है यहाँ। यस, बट अगर दूसरे रेस्टोरेंट में गए, दूसरे रेस्टोरेंट में जैसे ही ऑर्डर देते हैं विदिन 10 मिनट्स में आपको क्या होता है, वो ऑर्डर रिसीव हो जाता है, तो आपके मन में क्या आता है, आप क्या फील करते हैं, यस दिस इज अ वेरी गुड मैनेजमेंट। ठीक है, आप यही कहते हैं ना कितना बेस्ट मैनेजमेंट है यहाँ का। यस, एक और एग्जांपल लेता हूँ, जैसे मान लो आप एक लाइब्रेरी में गए, वो लाइब्रेरी में जितनी भी बुक्स हैं वो प्रॉपर तरीके से प्रॉपरली ऑर्डर में फील है वहाँ पर। आपने देखा कि जितनी भी नॉवेल्स है वो सारी नॉवेल्स प्रॉपर तरीके से रैक में जमी हुई है, आपने टेक्स्ट बुक को रैक में जमे हुए देखा, आपने कई सारी कॉमिक्स और कई सारी बुक्स को आपने प्रॉपर तरीके से वे में उसे प्रेजेंट, तो आपको टाइम क्या लगा, कम लगा, इजीली आपने उस बुक्स को निकाला। आपने क्या कहा, आपने जैसे ही चीज़ों को देखा तो आपने कहा कि लाइब्रेरी का मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, यानी आपने फील किया मैनेजमेंट को। आपने कहा मैनेजमेंट ऐसी कोई चीज़ थी कि पकड़ लिया कि यस ये मैनेजमेंट है? नो, आपने इन चीज़ों को देख सिर्फ क्या किया है, फील किया है। बट अगर वही लाइब्रेरी में अगर सारी बुक्स एक साथ रख दी जाए, पता ही नहीं चलेगी नॉवेल कौन सी है, टेक्स्ट बुक कौन सी है, कॉमिक्स कौन सी है, तो बताओ आप क्या कहेंगे, दिस इज नॉट अ गुड मैनेजमेंट ऑफ लाइब्रेरी। लाइब्रेरी का मैनेजमेंट बिल्कुल भी सही नहीं है। तो ठीक है, मैनेजमेंट इज अ इंटेंजिबल फोर्स। यस, समझ में आ गया, मैनेजमेंट को आप नहीं, न तो आपने टच कर सकते हैं, नहीं आप इसे छू सकते हैं, सिर्फ मैनेजमेंट को आप फील कर सकते हैं, इसके अलावा, क्योंकि मैनेजमेंट कोई ऑब्जेक्ट नहीं, कोई थिंग नहीं जिसे हम क्या कर सकते हैं, छू सकते हैं। यस, एंड द लास्ट इज द मैनेजमेंट इज अ डायनामिक कॉन्सेप्ट। डायनामिक का मतलब होता है एवर चेंजिंग। आप जो एनवायरनमेंट, जिस एनवायरनमेंट में ऑर्गेनाइजेशन वर्क करते हैं, उस ऑर्गेनाइजेशन में जो इंटरनल और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट होते हैं वो कंटिन्यूस चेंज होते रहते हैं, और सबसे ज़्यादा हमें हमारा एक्सटर्नल एनवायरनमेंट क्या करता है, अफेक्ट करता है। एक एग्जांपल की बात करता हूँ, इस साल इंडिया में एक न्यू कार्स, ये किया मोटर्स लिमिटेड, तो अगर मैं किया मोटर्स की बात करूँ तो फॉरेन कंट्रीज में उन कार्स की जो वैल्यू है बहुत ज़्यादा हायर वैल्यू पर वो कार्स बिकती है, क्योंकि वहाँ के लोगों की कैपेसिटी है कि वो उन कार को वहाँ पर परचेस कर सकते हैं। पर किया मोटर्स अगर यहीं पर अगर उस वैल्यू पर अगर इंडिया में कार बेचने की कोशिश करे, तो मुझे बताओ क्या किया मोटर्स अपनी कार को इंडिया में बेच पाएगा? बिल्कुल नहीं बेच पाएगा, क्योंकि यहाँ की जो कैपेसिटी है, अगर यहाँ पर कार को बेचना है यानी उसकी वैल्यू को उन्हें क्या करना पड़ेगा, लो रखना पड़ेगा। तो फिर किया मोटर्स ने एक्चुअल में किया क्या? किया मोटर्स ने ये काम किया कि उन्होंने अपनी कार की जो डिजाइनिंग है उसमें थोड़ा सा चेंज करते हुए उस कार की वैल्यू को क्या कर दिया, कम कर दिया, यानी कम कीमत पर इंडिया में उन्होंने क्या कर दी, कार प्रोवाइड करती है। जैसे कि एग्जांपल किया सेल्टॉस की बात करें तो सेल्टॉस सबसे ज़्यादा कार बिकने वाली है, अगर आज की बात करें तो सबसे ज़्यादा कार जो बिकी है इस साल में वो किया सेल्टॉस बिकी है। क्यों? क्योंकि उन्होंने भारत की ज़रूरत को आसानी से पहचान लिया।
रिक्वायरमेंट क्या थी, जो रिक्वायरमेंट, एक और एग्जांपल जो बुक में अधिकतर सभी बुक्स में दिया हुआ है, मैकडॉनल्ड्स की बात करते हैं। मैकडॉनल्ड्स का जो बर्गर है, मैकडॉनल्ड्स का बर्गर अगर हम यूरोपियन कंट्रीज की बात करें, यूएस जापान की अगर हम बात करें, तो वहाँ देखें तो वहाँ पर नॉन वेजिटेरियंस ज़्यादा है, इसीलिए वहाँ जो पिज़्ज़ा या बर्गर बनता है, वो बर्गर जो होता है वो नॉन वेजिटेरियंस होता है, इसलिए वहाँ के रिक्वायरमेंट के अनुसार वो ठीक है। पर अगर वही पिज़्ज़ा बर्गर वो इंडिया में आकर नॉन वेजिटेरियन अगर वो उसे पिज़्ज़ा बर्गर को बेचे, तो मुझे बताओ क्या मैकडॉनल्ड्स इंडिया में सक्सेस हो पाता? नहीं। मैकडॉनल्ड्स ने एक्चुअल में क्या किया, मैकडॉनल्ड्स ने एक्चुअल में ये काम किया कि उन्होंने अपने पिज़्ज़ा बर्गर को इंडिया के अकॉर्डिंग वेजिटेरियन पिज़्ज़ा बर्गर बनाया, ताकि वो इंडिया के नीड्स को, इंडिया के लोगों की नीड्स को वो क्या कर सके, फुलफिल कर सके। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, क्यों? क्योंकि इंडिया का एनवायरनमेंट ऐसा था, तो जिस तरह का एनवायरनमेंट होता है बिजनेस को उस तरह से काम करना होता है। क्यों? क्योंकि अगर एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन अपने आप को चेंज नहीं करेगा तो वो पीछे रह जाएगा। एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को वो बदलेगा नहीं तो वो पीछे रह जाएगा। एग्जाम्पल बहुत ही आपके सामने है, वैद्यनाथ जो आयुर्वेद की सबसे बड़ी कंपनी हुआ करती थी। अब वैद्यनाथ के फेल्यूर का सबसे बड़ा कारण है, इतने साल, 100 साल पुरानी कंपनी जिसका टर्नओवर 700 से 800 करोड़ रुपए के आसपास का, और पतंजलि जो कि इंडिया में कुछ साल पहले ही इंडिया में एस्टेब्लिश हुई, उन्होंने क्या किया, आज उनका जो टर्नओवर है वो 12,000 to 13,000 करोड़ रुपीस का उनका टर्नओवर है। कारण क्या है? कारण यही है कि उन्होंने अपने आप को क्या किया, बदला। वैद्यनाथ आज भी चूरन चटनी के ऊपर ही लगा हुआ है, वो उससे बाहर निकल नहीं पा रहे, बट पतंजलि क्या कर रहा है, हर प्रोडक्ट में डील कर रहा है, हर वो चीज उन्होंने बना दी है जो एक पर्सन की रिक्वायरमेंट है। तो क्या करना है, अब सिंपली समझ में आ गया कि बिजनेस का एनवायरनमेंट जैसा उसके अकॉर्डिंग मुझे क्या करना पड़ेगा, वर्क करना पड़ेगा। अगर मैं उसके अनुसार नहीं बदलूंगा तो मुझे पीछे हो जाना है, मैं पीछे रह जाऊंगा और बाकी कंपनियां क्या हो जाएगी, आगे हो जाएगी। इसीलिए कहा मैनेजमेंट इज अ डायनामिक कॉन्सेप्ट है। आई होप कि आपको ये सारी चीजें बहुत अच्छे से समझ में आ गई है। मैं कई और एग्जांपल भी आपके सामने रख सकता हूँ, बट टाइम की कुछ लिमिटेशंस है, लेक्चर्स की लिमिटेशन है, इसलिए मुझे बहुत सारी चीजें सिखाना होती है, इसलिए मैं कुछ एग्जांपल से ही मैं आपको इन चीजों को सिखाऊंगा। और इसके अलावा भी कोई डाउट होती है, जो चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिस पर क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, उसे मैं बहुत अच्छे से मैं आपको कराने वाला हूँ, उसमें आपको पीछे नहीं रखूंगा। जितना एग्जाम्पल देना चाहें बिल्कुल आपको सारे एग्जाम्पल दूंगा। चलिए, आज हमने ये लेक्चर में मैनेजमेंट की डेफिनेशन को सीखा, मैनेजमेंट के कॉन्सेप्ट्स में हमने प्रोसेस को सीखा, उसकी इफेक्टिवनेस और उसके एफिशिएंसी के बारे में सीखा, और मैनेजमेंट की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में हमने आज जानने की कोशिश की। कल के लेक्चर्स में मैं इन कॉन्सेप्ट्स के ऊपर आपको कुछ केस स्टडी कराने वाला हूँ। क्या किस टाइप की केस स्टडी एग्जाम में पूछी जाती है और उसको प्रेजेंट करने का वे क्या होना चाहिए, ये सारी चीजें कल के लेक्चर्स में आपको सीखने वाला हूँ। पर कल का लेक्चर अगर आपको पढ़ना है, कल का लेक्चर आपको वीडियो लेक्चर देखना है, तो उसके लिए सबसे पहले आपको फर्स्ट लेक्चर क्या करना होगा, अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग, बहुत बहुत धन्यवाद लेक्चर्स को देखने के लिए।